फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। खाने के बाद डकार आना वैसे तो सामान्य बात है और खाने के बाद डकार आनी भी चाहिए, लेकिन जब ये बार बार आए तो ये समस्या का रूप ले लेती है। अगर आपको भी बार बार डकार आने की समस्या है तो परेशान न होइए, हम आपको बताएंगे घरेलू नुस्खे जिससे आपकी ये परेशानी दूर हो जाएगी। अगर आपको ज्यादा डकार आने की समस्या है तो एक गिलास पानी में 1 चम्मच बेकिंग सोडा और 1 छोटा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पिए। इससे डकार आना बंद हो जाएगा। ज्यादा डकार आने पर जीरे को भूनकर उसका सेवन करें, डकार तुरंत ही दूर हो जाएगा। दही पेट और पेट से जुड़ी बीमारियों के लिए बहुत अच्छी होती है। जब भी डकार आए दही का सेवन करें। जब भी आपको ज्यादा डकार आए तो अदरक के छोटे छोटे टुकड़े चबाएं, डकार से तुरंत राहत मिलेगी। पपीता भी डकार को तुरंत रोकने में मदद करता है। ये पाचन से जुड़ी हर समस्या का समाधान करता है। हर्बल चाय पेट में गैस की समस्या को दूर करता है, इससे आपको डकार से राहत मिलती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।